तो दोस्तों, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। अभी मैं आया हूँ बागमती माता वाले रोड में। तो ये जो 4 नंबर से जाता है रास्ता, बाढ़ के बाद आप देखो यहाँ का कैसा माहौल है, क्या हालत हो चुकी है। घरों में, दुकानों में, सबके हर जगह पानी घुस चुका है। और सड़क का तो ऐसा हाल है, बिल्कुल खड्डे बढ़ गए हैं कि आप देख सकते हैं कि पानी का बहाव कितना तेज़ होगा। उसके कारण ये सारी की सारी सड़क है, आप जो वीडियो में देख रहे हैं, सारी ख़राब हो गई है। और कुछ जगह तो ऐसे है खेतों में कि वहाँ पे जितनी फसल थी वो सब की सब रुड़ गई है। और साथ में ये सामने एक खड्डा देखो, ये सारा उसी की वजह से हुआ है।